आज विश्व मातृ दिवस के शो अवसर पर मैं आप सभी के समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ। माँ तुम ठीक हो ना, थोड़ा अपना ख्याल रखना भी सीख लो ना। तुम ना जाने पूरे घर को कैसे संभाल लेती हो, मेरा तो खुद को संभालना भी मुश्किल होता है। तबीयत मेरी खराब होती है जब, तो दर्द भला तुम्हें कैसे फील होता है। सुबह मुझे जल्दी जगाने के लिए तुम्हें मुझसे पहले जगना होता है। किसी और के लिए मैं सोचता हूँ कोई अपनी नींद कैसे छोड़ सकता है। कितनी देर से खाना खाती हो ना तुम, जब घर के सारे लोग खा लेते हैं कभी अपने बारे में भी सोच लिया करो, हमेशा खुद को नजरअंदाज थोड़ा ही करते हैं। फिजूल है तुमसे पूछना कि आज मैं कैसा लग रहा हूँ, क्योंकि तुम्हें तो मैं हमेशा ही अच्छा लगता हूँ, चाहे उस वक्त में कितना भी बुरा क्यों ना दिख रहा हूँ। तुम्हारे हाथ के वो आलू के पराठे मैं आज भी भरे पेट खा सकता हूँ। तुम सबसे ज्यादा मुझसे प्यार करती हो ना, है ना, इस बात की मैं शर्त लगा सकता हूँ। मैं तुमसे कितना भी दूर क्यों ना हो, तुम हमेशा मेरे साथ हो ना। माँ तुम ठीक हो ना, तुम आधा दिन किचन में गुजार कर जब टीवी देखने आती हो और मैं मैच देख रहा होता हूँ अगर, तो तुम भी मेरे साथ वही देखने लग जाती हो, तब क्यों नहीं कहती तुम कि तुम्हारे सीरियल का टाइम है ये, मुझे एक ओवर मिस नहीं करने देती हो, तो पूरा एपिसोड मिस कर जाती हो। बचपन में तुमने मुझे बचाया है पापा की डांट से, फिर अकेले में ले जाकर समझाया है अपनी बात से। बचपन में मुझे खुद ही थप्पड़ मारती थी और रोता हुआ मुझे देखकर खुद भी रोने लग जाती थी। मेरी आंखों में आंसू देख नहीं सकती ना तुम, शायद इसीलिए मेरी शैतानियों को भी हंस के गले लगाती थी। तुम्हें खुद नहीं पता तुम कितनी अच्छी हो, पर मैं थोड़ा सा बुरा हूँ ना। माँ तुम ठीक हो ना, बुखार में जब मैं तप रहा था तो तुम्हारी भी तबीयत नासाज थी ना। मेरे सर पे पट्टियां बदलती रही, तुम जगी पूरी रात थी ना। तुम्हें देखा नहीं मैंने खुदा से कभी खुद के लिए कुछ मांगते हुए, तो हमेशा हमें कुछ देखना चाहती हो ना, हर एहसास जानते हुए। तुमने जिंदगी में बहुत कुछ सहना पड़ा है, वो वक्त की खता है। होठों पर हंसी और आंखों में दर्द छुपा कर रखती हो ना, ये बात मुझे बहुत पहले से पता है। और तुम में जीने की चाह भी इसलिए ताकि तुम मुझे मेरा सपना हासिल करता हुआ देख सकूं। अभी तो कुछ नहीं हूँ खैर, पर वादा करता हूँ एक दिन ऐसा लाऊंगा कि तुम मेरा नाम गर्व से चीख सको। पर मैं दुनिया से हार जाऊं अगर, तो तुम तब भी मेरे साथ हो ना। माँ तुम ठीक हो ना। और इस नज्म को मैं कोई नाम नहीं दे पाया, क्योंकि माँ को मैं एक शब्द में बयान नहीं कर पाया। धन्यवाद।